लॉकडाउन और इसके बाद बारिश, इन सभी का किसानों पर बेहद बुरा प्रभाव पड़ा है और इस तिकड़ी ने गाजीपुर के प्याज किसानों की कमर तोड़ कर रख दी गई है। जनपद में प्याज का उत्पादन बड़ी मात्रा में होता है और यहाँ दूसरे प्रदेशों में प्याज जाती है। कुछ किसान खुद मंडियों में जाकर अपनी फसल बेचते हैं, पर ज़्यादातर बिचौलिए गाँव में जाकर किसान से फसल खरीदते हैं। पर कोरोना की वजह से किसानों की फसल ना तो बाहर जा पाई और ना ही बिचौलिया गाँव में फसल खरीदने आ पाए। इसके बाद बारिश हो गई है, किसानों पर दोहरी मार पड़ गई है। अब हालात ये हैं कि किसान की लागत जो भी निकलना मुश्किल हो गई है। किसानों की प्याज यदि कम से कम 14 रुपये किलो बिके तो उनकी लागत निकलती है, पर अब किसानों की लागत निकलनी भी मुश्किल हो गई है। और कोल प्याज की खेती यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर होती है। पिछले साल से बहुत अधिक लोग बोए हैं, क्योंकि पिछले साल अच्छा रेट मिल गया था, अच्छा उत्पादन भी हुआ था। उत्पादन तो इस साल भी बहुत बेहतर है, लेकिन बेमौसम बरसात के आने से प्याज नष्ट हो रही है। एक दो पानी अगर और हो गया तो खेत में ही रह जाएगा। क्या रेट चल रहा है? क्या रेट ठीक ठाक मिल रहा है? बेहतर रेट कुछ नहीं मिल रहा है। 700, 800, 900 का रेट मिल रहा है, लागत भी नहीं आ रही है। लागत भी नहीं है, तो क्या आप सरकार से कुछ उम्मीद करते हैं या कुछ अपील करना चाहेंगे? सरकार से हम यही अपील करना चाहेंगे, जिस तरह से गेहूं और धान के लिए खरीद उत्पादन की बात करें तो प्याज उत्पादन में भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है, लेकिन इन दिनों बेमौसम बरसात हो रही है, उनकी कुड़ाई तक नहीं हो पा रही है और खेतों में ही प्याज सड़ रहा है। तो इस पर क्या शासन द्वारा क्या निर्देश दिए? जी, शासन द्वारा जो निर्देश प्राप्त है, निश्चित जनपद गाजीपुर में प्याज और लहसुन का अच्छा उत्पादन होता है और जो भांवरकोल विकासखंड है वो करेल क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। वहाँ के किसान भाई प्याज की अच्छी खेती करते हैं और उससे उनसे अच्छी आय अर्जित होती है। लेकिन इस समय जो वर्तमान कोविड-19 है, इसके अंतर्गत किसान तो परेशान ही हैं, साथ में प्रकृति भी साथ नहीं दे रही है। बिन मौसम बारिश हो गई, जिसके कारण से किसान अपनी फसल का उचित देखभाल, शस्य प्रबंधन क्रियाएं नहीं कर पा रहा है। या तो कुछ किसान प्याज खोद लिए हैं, कुछ खोदने के करीब हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो खेत में प्याज है वो नुकसान हुआ है। तो शासन द्वारा सूची मांगी जा रही है, तो जो किसान भाई जिनका प्याज का नुकसान हुआ है वो अपना सूची हमको कार्यालय जिला उद्यान अधिकारी में उपलब्ध करा सकते हैं अथवा विकासखंड में दे सकते हैं। हम उसको प्राप्त कर लेंगे और सूची बना करके अपने निदेशालय उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण को भेज देंगे। आगे प्याज की समस्या जो है, पिछला साल प्याज हुआ था। पिछला साल प्याज जो है हम लोग औने पौने दाम में जो है बिचौलियों द्वारा 5 से लेकर के, जब हम लोग खेत में फसल तैयार थी, 5 से लेकर के और 6 रुपये किलो तक हम लोग को विवश होकर के देना पड़ा। और बाद में जब वही प्याज हम लोग के किसान के खेत से गई तो वह प्याज जो है 25-30 बढ़ गई। समस्या यही है। इस साल जो है हम लोग प्याज की खेती किए थे कि भाई पिछला साल जो है दाम बहुत अच्छा हम लोग के तो नहीं मिला, लेकिन पिछला साल जो है व्यापारी जो थोक स्टॉक किए थे वो जो है अच्छी उनको कीमत मिला। तो हम लोग जो है कि जब प्याज हमारे यहाँ तैयार हो जाता है तो 2-4 बिचौलिया आ गए। अब क्या रेट है, इस रेट के बारे में हम लोगों को पूरा जानकारी नहीं हो पाता है और जो वो सब आकर फिक्स कर देते हैं तो किसान मजबूर होकर बेचना शुरू कर देते हैं। अब ये स्थिति है कि जैसे प्याज हम लोग बोते हैं तो उसका लागत इतना लगता है कि 7,000 से 10,000 रुपया पहले तो रोपाई लग जाती है और उसका लेटेस्ट न्यूज देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को